हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पब्लिक फॉर यू में। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप कैसे साउंड इफ़ेक्ट डाल सकते हैं अपनी वीडियो में। यदि आप कोई वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट डालते हैं तो वो अच्छा लगता है। यदि फनी वीडियो में फनी साउंड नहीं होंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि आप साउंड कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी हर प्रकार का साउंड। फ्रेंड्स, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने इस वीडियो को आपको दिखाया। फ्रेंड्स, मैंने इसमें साउंड इफेक्ट डाला था। फ्रेंड्स, अच्छा लगा तो बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं आगे। ट्रेंड एक वेबसाइट है जिसका नाम है soundbible.com। फ्रेंड्स, आप यहां से हर प्रकार के साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। फ्रेंड्स, आप वहां से सीधे इस वेबसाइट पा सकते हैं। यहाँ पर हर प्रकार का साउंड मिल सकता है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर सर्च करें और खोज सकते हैं किसी भी प्रकार का साउंड। यहाँ पर मैं भी फनी साउंड इफेक्ट सर्च किया। फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, कितने प्रकार के आ गए हैं। यहाँ से आप इसे सुनकर भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ करना नहीं है फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करना है, ये डाउनलोड हो जाएंगे। फिर कॉमेडी में यहाँ पर सर्च करता हूँ। यहाँ पर कॉमेडी भी साउंड आ गया। फ्रेंड्स, आप यहाँ से इसे देख सकते हैं। मैं आपको एक साउंड प्ले करके दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए।